एवरीवन, आई होप यू गाइस आर डूइंग गुड। तो आज हम दोबारा उसी टॉपिक पे वापस आ गए हैं, वुडपेकर आई सेंसर पे, बिकॉज लॉट्स ऑफ पीपल हैव कन्फ्यूजन अबाउट दिस सेंसर कि इसमें कुछ प्रॉब्लम्स आ रही हैं। तो वो प्रॉब्लम्स क्या हैं? सबसे पहली प्रॉब्लम जो मैंने भी फेस की और लोगों ने भी मुझे बताया वो थी रेडियोग्राफ लेने के बाद लाइनिंग्स जो आ रही हैं उसके बारे में। तो मुझे पता था कि ये हार्डवेयर प्रॉब्लम तो नहीं है, ये सॉफ्टवेयर प्रॉब्लम है। तो ये मुझे भी जानने में थोड़ा टाइम लगा था। इनिशियली मैं यही सोच रहा था कि मेरी सेंसर ख़राब हो गई, बिकॉज मेरे क्लिनिक में बहुत रफ़ एंड टफ यूज़ होता है सेंसर। एंड दूसरी प्रॉब्लम ये मुझे लगी कि हो सकता है कि मेरा जो एक्सरे है वो कंपैटिबल नहीं है सेंसर के साथ, इस वजह से ऐसी आ रही हो। तो दोनों चीज़ें होने के बाद मैं लास्ट में यही कंक्लूजन में मुझे को आया कि मे बी ये एक सॉफ्टवेयर प्रॉब्लम है, बिकॉज इनिशियल स्टेज में जब नई नई सेंसर थी उस समय ये लाइनिंग वाली प्रॉब्लम नहीं आ रही थी। आफ्टर सर्टेन अपडेट्स ये लाइनिंग वाली प्रॉब्लम आना स्टार्ट हो गई। तो उसके बाद से मैंने सेलर को कांटेक्ट किया, और सेलर को कांटेक्ट करने के बाद उन्होंने मेरे को सॉफ्टवेयर अपडेट भेजा। तो मैं भी आपको सॉफ्टवेयर अपडेट का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप वहाँ से अपडेट कर सकते हो। तो आफ्टर दैट अपडेट वो जो इशू जितने भी थे मेरे सॉल्व हो गए। तो लेट्स सी हाउ टू अपडेट द सॉफ्टवेयर। आप भी वैसे ही अपडेट करो, आपका कोई भी डेटा डिलीट नहीं होगा। जो भी आपने अभी तक RVG से जो इतना भी आपने रेडियोग्राफ ले रखा है वो डेटा डिलीट नहीं होगा। तो लेट्स सी हाउ टू डू द अपडेट। तो आप देख सकते हो इसमें कुछ मैं इमेज में आपको दिखा सकता हूँ। ये आपका कुछ रेडियोग्राफ है जिसमें ये आप देख सकते हो एरर आया हुआ था। तो ये जो वर्टिकल लाइंस दिख रही हैं यही एक प्रॉब्लम आई थी पुराने अपडेट के बाद से। तो यही जो वर्टिकल लाइंस बन रही हैं हमारे, कुछ आपको और रेडियोग्राफ में भी दिखाता हूँ। इसमें भी आप देख सकते हो ये वर्टिकल लाइंस और इमेज बिल्कुल ब्लर आ गई है। तो ये प्रॉब्लम आ रही है जो नई अभी अपडेट आई थी उसके बाद से। तो काफ़ी मैंने कोशिश किया इसको क्लियर करने को, मतलब सॉफ्टवेयर के थ्रू, मगर ये जितना ही क्लियर करने की आप कोशिश करोगे ये वर्टिकल लाइंस उतनी ही प्रोमिनेंट होती चली जाएंगी। इसमें भी आप देख सकते हो काफ़ी ब्लरी इमेज है। तो अभी मैं दूसरा एक सैम्पल दिखाता हूँ दूसरे पेशेंट का, उसका भी सेम यही प्रॉब्लम था। उसमें भी वर्टिकल लाइंस आई हुई थी और इमेज बिल्कुल ब्लरी था और कुछ भी उतना क्लियर नहीं हो रहा था रेडियोग्राफिकली। आप देख सकते हो इसमें भी वैसे ही हाल है। तो अब स्टार्टिंग में मुझे यही लगा था कि मेरा तो सेंसर गया काम से, लेकिन फिर पता चला कि एक सॉफ्टवेयर की वजह से प्रॉब्लम है। तो इसका नया सॉफ्टवेयर आया हुआ है, आप देख सकते हो। ये लिंक है, ये लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दे रहा हूँ, आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। इससे जो सॉफ्टवेयर आया हुआ है ये 488 MB की है। तो आप डाउनलोड करके इसको फिर इंस्टॉल करिए अपने PC में, और इंस्टॉल करने के बाद एक नई आइकन जनरेट होगी, उसको आप उससे लॉगिन कर लीजिएगा। मैंने ऑलरेडी इंस्टॉल कर रखा है इसलिए मैं इसको कैंसिल कर दे रहा हूँ। तो इंस्टॉलेशन के बाद आपको क्या क्या चेंजेस मिलेंगे सॉफ्टवेयर में आपको वो भी मैं दिखाता हूँ। इंस्टॉलेशन के बाद इमेज भी काफ़ी इम्प्रूव हो गई है पहले के मुकाबले। तो आप यहाँ पे देख सकते हो। आपको मैं सॉफ्टवेयर इंस्टॉल होने के बाद कुछ सैंपल दिखाता हूँ कि मैंने सॉफ्टवेयर इंस्टॉलेशन के बाद जब मैंने रेडियोग्राफ लिया था तो उसमें क्या क्या चेंजेस आए। तो पहले मैं पेशेंट के सैंपल दिखाता हूँ आपको पेशेंट का। तो ये कुछ सैंपल्स हैं। अपडेट के बाद आप देख सकते हो काफ़ी बेहतर हो गया इमेज क्वालिटी। आप इजी टू रीड आउट कर सकते हो क्या है क्या नहीं है। आप देख सकते हो सेंट्रल इंसाइजर पे बिल्कुल एक फ्रैक्चर हो रखा है, वो भी दिख रहा है इसमें साफ साफ। तो ये चीज़ इजी टू आइडेंटिफाई है, मतलब पहले के मुकाबले पहले इतना ज़्यादा नॉइज़ था इमेज में, अब काफ़ी क्लियर है। तो एक और मैं आपको इमेज दिखाता हूँ, वो भी सॉफ्टवेयर के बाद काफ़ी, मतलब अब जितने भी मैं रेडियोग्राफ ले रहा हूँ उसमें कोई लाइंस वगैरह नहीं आ रही, कोई नॉइज़ वगैरह नहीं आ रही। आप इसमें भी देख सकते हो काफ़ी क्लियर है इमेज। आप देख सकते हो नए नए आइकन्स भी आ रखे हैं, नॉइज़, HD और क्लियर करके इमेज आई हुई है, फाइन करके भी आई हुई है आइकन उसमें। और इसमें आप नॉइज़ और क्या बोलते हैं एक्सपोजर दोनों का कैलिब्रेट कर सकते हो। ये काफ़ी कुछ नए आइकन्स आए हैं, और ये तो पहले भी था। तो अब उससे भी बेहतर मतलब इम्प्रूव हो गया है कि आपको कितना शार्पनेस चाहिए इमेज की वो भी आप देख कर सकते हो सही अपने हिसाब से। तो और एक और नई चीज़ आई है सॉफ्टवेयर में, ये आप देख सकते हो क्वाड्रेंट आपका टूथ नंबर दिखा रहा है क्वाड्रेंट में। तो ये काफ़ी बेहतर है, इंटुइटिव है। अगर आप एक ही पेशेंट में लेफ़्ट और राइट का अगर अलग अलग टूथ का RC वगैरह कर रहे हो तो
ईजी टू आइडेंटिफाई है, तो काफ़ी बेहतर है। एक नई चीज़ आई है उसमें, ये भी बेहतर है। तो बस आज के लिए सिर्फ इतना ही। अगर अपडेट के बाद कोई और इशू आती है देन फील फ्री टू कमेंट डाउन बिलो, आई विल ट्राई टू रिस्पॉन्ड एज सून एज पॉसिबल। और स्टे ट्यून फॉर अनदर वीडियो जो इसमें मैं अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ वॉल्डेंट मैक्स क्योर लाइट क्योर का। 1 सेकेंड लाइट क्योर है, काफ़ी बेटर लाइट क्योर है, तो इसकी भी अनबॉक्सिंग जल्दी ही आने वाली है, तो स्टे ट्यून फॉर दैट। टिल देन बाय बाय।